लाइट भी इसकी एकदम बढ़िया है, इसमें भी मज़ा आ जाता है देख के, एक प्रीमियमनेस फील आती है। तो ओवरऑल बाइक में एक प्रीमियमनेस लगती है, बहुत प्रीमियम बाइक लगती है। अगर आप कहीं पे दिखाओगे ना, इसके जो फिटिंग है, फिट एंड फिनिश सबसे बेस्ट है। फिट एंड फिनिश आप खुद देख के बताओ यार कैसे लगता है। मुझे तो सबसे बढ़िया लगती, कहीं पे भी कोई आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको कोई वायर अगर बाहर दिख रहा हो, ये वायर तो यार मेरा उसका है कि मैंने ये लगवाई है फॉग लाइट। बाकी बाइक का कोई वायर आपको यहाँ पे कहीं पे बाहर एक्सपोज होता नहीं दिखेगा, सब एकदम अंदर है, फिट है, फिनिश है हर चीज़ की। इसके लिए भी इन्होंने यहाँ पे देखो आप छोटी छोटी चीज़ें डिटेलिंग कर रखी बाइक में पूरी। ये पूरा है लॉक, तो यार हर चीज़ बेस्ट